अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे व्यूवर्स, आप कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। तो चलिए आज बनाते हैं चिकन तंदूरी, बट ये न्यू तरीके से बनाएंगे। इसमें हम शिमला भी इस्तेमाल करेंगे एंड प्याज भी। तो ये बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। आप देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ 500 ग्राम चिकन का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें 2 स्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। हमें ये चिकन अच्छे से मिक्स करके मसाले के साथ रख देना है 5-6 घंटे के लिए। तो मैं यहाँ 500 ग्राम चिकन में 250 ग्राम दही तो देना ही पड़ेगा। आप नहीं अगर दे रहे हैं तो 200 ग्राम दही आप डालें अच्छे से। आज ज़्यादा खट्टा दही का इस्तेमाल ना करें। अच्छा, यहाँ मसाला हम इस्तेमाल करेंगे, आप देख सकते हैं काली मिर्च पाउडर 1 स्पून है। अच्छा, लाल मिर्च पाउडर भी 1 स्पून डालेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी 1 स्पून डालेंगे। और कसूरी मेथी 2 स्पून हमें डालना है क्रश करके। और यहाँ आपको गरम मसाला 1/2 स्पून इस्तेमाल करना है। और तंदूरी चिकन मसाला आप इसमें 3 स्पून का इस्तेमाल करेंगे। ये आपको ज़्यादा लेना है, इसमें जीरा पाउडर नहीं डालेंगे हम। अच्छा, ये सब डाल के हम रिफ़ाइंड ऑयल, चाहे आप मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं, 2 स्पून आप इसमें डाल दें, इससे बहुत ही अच्छा ये सब डाल के आप रख दें। चाहे आप 2 घंटा 3 घंटा आप जितना देर रखेंगे आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो मैं यहाँ 3 घंटे के लिए रख चुकी हूँ। अब यहाँ शिमला और प्याज आप अपने हिसाब से कट कर ले। हरी मिर्च भी आप ले लें। आपको लंबे साइज़ में कट करना है चाहे छोटे साइज़ में, तो आप अपने हिसाब से कट कर ले। इसे सॉटे कर लें रिफाइंड ऑयल में डाल के। आपको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसको हल्का सा सॉटे करना है। ये जो कच्चापन रहता है ना, ये चला जाना चाहिए। तो देखिए, अब हमको चिकन बनाना है तो इसमें आधा नींबू का रस मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आपके नींबू में ज़्यादा अच्छे से रस है तो आप आधा इस्तेमाल करें, चाहे आप 1 नींबू का रस डाल सकते हैं। तो देखिए, यहाँ रिफाइंड ऑयल हम डाल के इस चिकन को हम फ्राई कर लेंगे। अच्छा, मैं इसमें हल्का सा ग्रेवी दूँगी, क्रीमी सा बनाऊँगी। तो मैं इसमें अभी नमक ऐड नहीं कर रही हूँ, बट आप अगर ऐसे फ्राई करके खाना चाहते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। ऐसे ही आप फ्राई कर लेंगे ना तंदूरी की तरह, तो ये आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप यही ऐसे ही खा लेंगे, आपको इसमें ग्रेवी भी बनाने का मन नहीं करेगा। बट मैं हल्का सा इसको क्रीमी बनाऊँगी, तो मैं अभी नमक नहीं डाल रही हूँ। देखिए कितना अच्छा से ये हमारा पक चुका है। हम इसे ऐसे ही गल चुका है ये, क्योंकि ये ऑलमोस्ट फुला हुआ चिकन था और इसे हम पका रहे हैं मीडियम फ्लेम में। तो ये हमारा पक चुका है। तो जितना चिकन है हम इसे अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे। मेरी बेटी बहुत शौक से खाती है ये, उसको इतना पसंद आता है ना ये वाला चिकन, कि वो ऐसे ही फ्राई करते करते मम्मा मम्मा मुझे चाहिए, मेरा फेवरेट बना है तो मुझे चाहिए। वो बहुत शौक से खाती है। देखिए कितना अच्छा से ये चिकन पका है, बहुत ही अच्छा टेस्टी है, जूसी सा है। आप अगर स्टार्टर में खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं। तो देखिए, जो बाउल में मसाला रह चुका है उसी में हम मसाला ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें हम ऐड करें तंदूरी चिकन मसाला 2 स्पून। और इसमें मैं दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। 100-150 ग्राम दही होगा छोटे बाउल के हिसाब से। अगर आप जितना इसको क्रीमी मतलब मसाला बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप दही का इस्तेमाल करें। तो मैं इसमें छोटे बाउल का 1 बाउल ले रही हूँ। इसी में लाल मिर्च पाउडर लूँगी और कसूरी मेथी हम इसमें बड़े साइज़ के स्पून से 1 स्पून डाल लेंगे। इस मसाले को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छा, दूसरी तरफ हम जो इतना कढ़ाई में जो था मसाला सब निकाल लिए, चिकन निकाल के इसे अब तेल गर्म होने के बाद हम दही डाल लेंगे। तो अच्छा, आप जब दही इसमें ऐड करें मसाला, तो आप इसे धीमी आंच में रख के, क्योंकि फट भी सकता है दही, तो टेस्ट ख़राब हो सकता है। देखिए हमारा मसाला में तेल छोड़ चुका है। अब इसमें जितना चिकन है हम डाल दिए और जितना शिमला और प्याज है इसमें हम ऐड कर देंगे। करने के बाद हमें 2 से 3 मिनट ये पकाना है, ज़्यादा देर हमें नहीं पकाना है। देखिए ये हमारा कितना अच्छा से तेल छोड़ दिया है। तो हमें क्रीमी सा बनाना है, तो इसमें मैं क्रीम डाल रही हूँ। अमूल की क्रीम जो आता है उसका मैं आधा बाउल के हिसाब से मैं इसमें क्रीम डाल के इसको क्रीमी सा बनाई हुई। कितना अच्छा, बहुत ही टेस्टी बना था, यकीन माने बहुत ही टेस्टी बना था। आप अगर बनाएंगे तो आपको ही बहुत पसंद आएगा, मुझे पूरा यकीन है।
तो अगर मेरी रेसिपी ज़रा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। अगर आपको नहीं भी पसंद आता है तो डिसलाइक कर दें, कोई बात नहीं, मगर आप मेरे फैमिली है, मुझे अच्छा लगता है आपका लाइक करना।